आपका बैग हम क्या रिलैक्स मेरी तरफ देखिए। ठीक है। पहले क्यों नहीं आया यार? एक बार देखो 3-4 बार पहले आराम से। 1 वेरी गुड। जब तक आप देखेंगे नहीं विल नॉट डू दैट। वेरी गुड। अपनी तरफ पंजा चलाइए वापस। ये वाला यस दिस वन वेरी गुड। नाउ रिलैक्स बिल्कुल ढीला। वेरी गुड। गर्दन भी इधर ही सिद्धार्थ जी। सांस लीजिए छोड़िए। वेरी गुड। इसके पकड़िए हाथ को। सांस लीजिए छोड़िए और छोड़िए लंबा। रिलैक्स। वेरी गुड। सांस लीजिए छोड़िए रिलैक्स। छोड़िए रिलैक्स। बॉडी रिलैक्स। ढीला छोड़िए। गुड इवनिंग माय फ्रेंड्स। आज हमारे साथ हैं सर, बताइए। संदीप जी कहाँ से आए हैं आप? मैं 14 सेक्टर से आया हूँ। ठीक है, आप बेसिकली अपने सिर्फ कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट के लिए हमारे पास आए। बिल्कुल। ठीक है, तो अभी आपको कैसा लग रहा है संदीप जी? अभी इस समय ऐसा लग रहा है कि यार मैं पहले क्यों नहीं आया यहाँ पे। बिल्कुल एकदम फ्री और ऐसा लग रहा है कि हवा में उड़ रहा हूँ इस समय। तो आप बहुत लाइट फील कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा लाइट। ठीक है, तो संदीप जी एक हमारे बैडमिंटन प्लेयर है। बैडमिंटन टेबल टेनिस है। तो आप डेली 1-2 घंटा खेलते हैं? डेली 1.5 से 2 घंटे। 1.5 से 2 घंटे। तो इसी कारणवश क्या था, आपके दोनों नीज के अंदर लॉकिंग ज़्यादा थी और आपकी नेक बहुत ज़्यादा स्टिफ थी। ठीक है ना? तो दिन भर डेस्क वर्क भी होता है। हाँ, तो प्लीज़ थोड़ा कोशिश कीजिएगा कि एक तो आपने कंटिन्यूस डेस्क वर्क नहीं करना है, एक ये नहीं करना है, ओके, और एक ये नहीं करना है। ठीक है। 3 चीज़ें नहीं करनी है। आपका शोल्डर थोड़ा सा आगे की तरफ है। ठीक है, हो सके तो वॉल पुशअप या नॉर्मल पुशअप पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान दीजिए। ठीक है, ये हमारा शोल्डर पीछे की तरफ चला जाएगा तो यू विल बी फाइन। ठीक है ना? बाकी हर हफ्ते 2 हफ्ते में जब भी आपको टाइम मिले हम मिलते रहेंगे। ठीक है, सो एक्सपीरियंस सही रहा आपका? बहुत बढ़िया। चलिए, थैंक यू सो मच।